अरे बाप रे, ये मूवी कितना डरावना है। मेरी तो हालत खराब हो गया है इस मूवी को देखते देखते। मेरे लिए भी जल्दी से खाना ऑर्डर करो, बहुत ज्यादा भूख लगा है। मैंने तो अपने लिए खाना मंगवा लिया है, तुम अपना जानो। देखो मेरा खाना भी आ गया। इसको तो मेरा कुछ फिक्र ही नहीं है, बस सिर्फ अपने से मतलब रखता है। कहाँ जा रही हो? मैं जा रही हूँ रोड पर भीख मांगूंगी। भीख मांगने के बाद जो भी पैसे मिलेंगे उससे खाना खा लूंगी, लेकिन बना करके नहीं खाऊंगी। ठीक है, थोड़ा सा मेरे लिए भी खाना लेते आना। तुम्हें फर्क नहीं पड़ रहा है, तुम्हारी पत्नी भीख मांगने जा रही है और तुम मजे से देख रहे हो। जाओ, देखा दरवाजे पर कौन आया है। अरे अभी कौन आया होगा इस वक्त? मैडम यह लीजिए आपका खाना, आने में थोड़ा सा लेट हो गया। इस खड़ूस को तो मैं मतलब ही समझता था। ये तो सबसे अच्छा पति निकला। राजा जी यह लीजिए, मेरी तरफ से एक चुम्मा